Public property. Mohammed was a fucking pedophile. Alright? Yeah. Kufar, you're Kufar. Speak against Zionism, fucking Kabbalistic motherfucker. Zionist. You're a real Zionist. The one fucking word you haven't said was Zionism. That's where you fucking lost me. So if I look into who funds you and where you get your money from, if I follow the paper trail, I'm not going to find any Jews over there, right? You're just going to find me. I'm just going to find you. I hope that's true. Yes, sir. Yes, sir. I hope that's true. Yes, and sir. I hope that you... You can't do that because you're a barbarian. You can't. You can't be barbaric. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मुबीन अहमद और आप देख रहे हैं रोमो वॉइस। दोस्तों आज की वीडियो में बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन होगी और साथ ही साथ हम आपको ये दिखाएंगे कि कैसे एक मुस्लिम स्कॉलर इतने तरन्नुम और इतनी मोहब्बत के साथ गुफ्तगू कर रहा है और कुरान और सही हदीस के बारे में बता रहा है और सच्चे इस्लाम को फैला रहा है और उसके बारे में बता रहा है, और वहीं पर एक क्रिश्चियन जो अमेरिका का रहने वाला है और वो बहुत जज्बाती और गलत तरीके से बातें करता है। तो हम आपको इस वीडियो में दिखाएंगे आपका वक्त ज़ाया किए बगैर, उसके बाद सुनाएंगे कि डॉक्टर जाकिर नायक साहब क्या इस बारे में अपनी राय पेश करते हैं और कुरान और सही हदीस के हवाले से क्या बताते हैं। तो दोस्तों आप लोग का वक्त ज़ाया किए बगैर चलते हैं वीडियो की। What's up, bro? Is it okay? Yeah, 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 sure, what's up? Yeah, yeah, what's up? According to Abu Bakr, how old was Aisha? I don't know. I know there's contradictions in the age of Aisha. Some narrations say this, some narrations say the opposite. But for us Muslims, it doesn't matter. It doesn't matter that Muhammad was a pedophile? I mean, we don't believe that. That's what the opposing people, they believe, but we don't believe that. Muhammad was a fucking pedophile, right? Just so you know. And you do know that. And you want to swing on me as hard as you can. And you're on camera, so... I would love to throw you off the pier right now, yeah. You can't do that because you're a barbarian. You can't. You can't be barbarian. You're on public property. Mohammed was a fucking pedophile, right? Yeah. Kufar, you're Kufar. Speak against Zionism, fucking Kabbalistic motherfucker. Zionist. You're a real Zionist. The one fucking word you haven't said was Zionism. That's where you fucking lost me. Fuck you. مثلك مثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم. He tried to provoke me, but I did not fall for his trap. At this very moment, as I'm looking at him, he teared the Quran to shreds. No, we don't disbelieve you. I'm just telling you. He said that you threatened to throw him off the pier and all that other stuff, you know. So he wanted us to talk to you. We're not threatening people. He said there were kids there and you were threatening to do harm to him. That's what he said. Hum ye mante hai ki wo Allah subhanahu wa ta'ala ke bheje hue ek azim paigambar the. Am paigambar ne. हदीस में जिक्र आता है कि पांच अजीम पैगंबर है, उनमें से एक ईसा अलैहि सलाम। आम पैगंबर नहीं, ईसा अलैहि सलाम अल्लाह सुबहाना व तआला के भेजे हुए एक अजीम पैगंबर थे, और हम मानते हैं कि ईसा अलैहि सलाम मसीहा थे, ट्रांसलेटेड क्राइस्ट। हम ये मानते हैं कि वो चमत्कार के जरिए, मौजजा के जरिए, विदाउट एनी मेल इंटरवेंशन पैदा हुए, बिना बाप के पैदा हुए। हम ये मानते हैं कि ईसा अलैहि सलाम ने मुर्दों में जान डाली अल्लाह की मदद से। हम ये मानते हैं कि ईसा अलैहि सलाम ने अंधों को रोशनी दी और डोलों को कोड था उन्हें सही किया अल्लाह की मदद से। मुस्लिम और ईसाई एक साथ जा रहे, भाई साहब ने सही कहा। जब एक साथ जा रहे हैं तो इख्तिलाफ क्यों? सबसे अहम इख्तिलाफ ये है कि कई ईसाई ये समझते हैं कि ईसा अलैहि सलाम खुदा है या खुदा का बेटा है, जो हम मुसलमान इसे हरगिज नहीं मानते। जब कहते हैं गॉड सन ऑफ गॉड, दे बिलीव इन ट्रिनिटी, खुदा को, खुदा का बेटा को, होली स्पिरिट को, लेकिन ये मानते हैं कि ईसा अलैहि सलाम खुदा है। ये एक अहम इख्तलाफ है, छोटे इख्तलाफ और है, सबसे अहम इख्तलाफ है कि ईसा अलैहि सलाम खुदा का बेटा है। जब आप बाइबल पढ़ेंगे, मैं तालिब इल्म हूं जिक्र मजहब का, मैं बाइबल पढ़ चुका हूं, बाइबल में एक भी वर्स नहीं है जिसमें साफ तौर पर बिना कोई शक, बिना कोई शुबा लिखा हुआ है जहां ईसा अलैहि सलाम खुद कहते हैं कि मैं खुदा हूं या आप मेरी इबादत करो। अगर आप कोई भी बाइबल में से एक वर्स दिखा सके मुझे जहां ईसा अलैहि सलाम खुद कहते हैं कि मैं खुदा हूं, बिना कोई शक के, बिना कोई शुबा के, और कहते हैं कि मेरी इबादत करो, मैं क्रिश्चियन बनने को तैयार हूं आज ही।
मैं बाकी मुसलमानों के तरफ से बात नहीं कर रहा हूं, वो इस्लाम और दिगर मजाहब के तालिब इल्म नहीं है। मैं अपने आप को, अपने सिर को कुर्बान करने को तैयार हूं। अगर आप कोई भी बाइबल में से एक वर्स दिखाए मुझे बिना शक के, बिना शुबा के, जहां ईसा अलैहि सलाम खुद कहते हैं कि मैं खुदा हूं या मेरी इबादत करो, मैं ईसाई बनने को तैयार हूं। जब आप बाइबल का मुताला करते में पता चलता है कि ईसा अलैहि सलाम खुद कह रहे हैं गॉस्पेल ऑफ जॉन में चैप्टर नंबर 14 वर्स नंबर 28 में ईसा अलैहि सलाम खुद कहते हैं मैं फादर गिरे दिन आए, मेरे वालिद मेरे खुदा मेरे से ज्यादा अजीम है। गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर नंबर 10 वर्स नंबर 29 माय फादर इज ग्रेटर देन ऑल, खुदा सबसे ज्यादा अजीम है। गॉस्पेल ऑफ मैथ्यू चैप्टर नंबर 12 चैप्टर नंबर 12 वर्स नंबर 28 आई कास्ट आउट डेविल्स विद द स्पिरिट ऑफ गॉड, मैं शैतानों को भगाता हूं अल्लाह की मदद से। गॉस्पेल ऑफ ल्यूक चैप्टर नंबर 11 वर्स नंबर 20 आई कास्ट आउट डेविल्स विद द फिंगर ऑफ गॉड, मैं अल्लाह की मदद से शैतानों को भगाता हूं। गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर नंबर 5 वर्स नंबर 30 आई कैन ऑफ माई ओन सेल्फ डू नथिंग एज आई हियर आई जज एंड माई जजमेंट इज जस्ट फॉर आई सीक नॉट माई विल बट द विल ऑफ माई फादर। आई कैन ऑफ माई ओन सेल्फ डू नथिंग, मैं अपने आप कुछ नहीं कर सकता हूं। एज आई हियर आई जज, जिस तरीके से मैं सुनता हूं उस तरीके से फैसला करता हूं। एज आई हियर आई जज एंड माई जजमेंट इज जस्ट फॉर आई सीक नॉट माई विल बट द विल ऑफ माई फादर, क्योंकि मैं अपने आप से कुछ नहीं कहता हूं, जो खुदा चाहते वही करता हूं। अगर कोई भी इंसान ये कहता है कि जो खुदा चाहते मैं करता हूं, उसे अरबी में कहते हैं मुस्लिम। ईसा अलैहि सलाम मुस्लिम थे, उन्होंने कहीं भी नहीं कहा कि वो ईसाई थे। अब पूरे बाइबल में वर्ड क्रिश्चियनिटी बाइबल में है ही नहीं, पूरे बाइबल की आप छान करो, वर्ड क्रिश्चियनिटी नॉट देयर इन द बाइबल। एक वर्ड है क्रिश्चियन इन द बुक ऑफ एक्ट्स, वो लकब दिया गया था ईसा अलैहि सलाम के मानने वालों को, क्रिश्चियन लकब। आप आगे पढ़ते लिखा है गॉस्पेल ऑफ जॉन में चैप्टर नंबर 14 में वर्स नंबर 24 में द वर्ड्स दैट यू हियर आर नॉट माइन बट माय फादर्स हु हैज सेंट मी, जो आप अल्फाज सुन रहे ईसा अलैहि सलाम कहते हैं वो मेरे नहीं है, वो खुदा के हैं। गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर नंबर 17 वर्स नंबर 3 में दिस इज लाइफ इटर्नल सो दैट यू मे नो देयर इज वन गॉड एंड जीसस क्राइस्ट हुम थाउ हैज सेंट, यू मे नो दिस इज लाइफ इटर्नल। और अब ये जान लो खुदा एक है और ईसा अलैहि सलाम को उस खुदा ने भेजा, और साफ अल्फाज में लिखा है बुक ऑफ एक्ट्स में चैप्टर नंबर 2 वर्स नंबर 22 में ई मैन ऑफ इज़राइल लिसन टू दिस जीसस ऑफ नाज़रेथ अ मैन अप्रूव्ड ऑफ गॉड अमंगस्ट यू बाय वंडर्स एंड मिरेकल्स व्हिच गॉड डिड बाय मैन यू विटनेस टू इट। ए इज़राइलो सुनो, जीसस ऑफ नाज़रेथ, जीसस तो नसारा के थे, अ मैन अप्रूव्ड ऑफ गॉड, एक इंसान है जिसको खुदा ने चुना आपके बीच amongst you by wonders and miracles, और उसके जरिए चमत्कार दिखाए, मौजदा दिखाए, wonders and miracles which God did by him, और खुदा ने उनके जरिए किए। तो ये साफ बाइबल कह रहा है कि ईसा अलैह सलाम एक इंसान थे, आम नहीं थे लेकिन पैगंबर थे, लेकिन खुदा नहीं थे, और जितने भी चमत्कार मौजदा किए वो खुदा ने उनके जरिए किए। तब ये समझ सकते कि ये ईसाई लोग की गलत फहमी है कि उनके फादर उनके प्रीस्ट उनको कहते हैं कि ईसा अलैहि सलाम खुदा है। बाइबल में एक भी वर्स नहीं है जहां कहा गया है बिना कोई शक बिना कोई शुबा ईसा अलैहि सलाम खुद कहते हैं कि मैं खुदा हूं। जब ईसा अलैहि सलाम नहीं कहते तो आप क्यों कहना चाहते? इसीलिए हम मुसलमान ईसा अलैहि सलाम की और इज्जत करते हैं। अगर आप ईसा अलैहि सलाम का कहना नहीं मानते तो मेरे हिसाब से आप ईसा अलैहि सलाम की इज्जत नहीं करते। तो ये कहना कि ईसाई ईसा अलैहि सलाम की इज्जत और करते बिल्कुल गलत है। हम मुसलमान ईसा अलैहि सलाम की इज्जत और करते हैं। अगर आप तहकीक करेंगे ईसा अलैहि सलाम की खतना हो चुकी है, क्या क्रिश्चियन लोग खतना करते मुसलमान खतना करते? ईसा अलैहि सलाम आप देखेंगे बाइबल में लिखा हुआ है, क्या आपको हर एक चीज बाइबल की फॉलो करना चाहिए? लिखा है बाइबल में इन द बुक ऑफ लेविटिकस चैप्टर नंबर 11 वर्स नंबर 7-8 क्या आप सुअर का गोश्त मत खाओ, खीर का गोश्त मत खाओ। बुक ऑफ ड्यूटोनॉमी चैप्टर नंबर 14 वर्स नंबर 8 बुक ऑफ आइज़ाया चैप्टर 65 वर्स नंबर 2-5 हम सुअर का गोश्त नहीं खाते, आप लोग खाते। हिजाब करना है लिखा है बाइबल में फर्स्ट टिमोथी चैप्टर नंबर 2 वर्स नंबर 9 फर्स्ट बुक ऑफ कोरिन्थियंस चैप्टर नंबर 11 वर्स नंबर 5-6 हम हिजाब करते आप नहीं करते। तो इसीलिए ईसाई का मतलब ये अगर है कि ईसा अलैहि सलाम का कहना मानना, तो हम मुसलमान ईसाई से ज्यादा ईसाई है।
अगर ईसाई का मानना ये कि ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा मानना तो हम ईसाई नहीं हैं, लेकिन ईसाई के मानी ये है कि ईसा अलैहिस्सलाम का कहना मानना तो हम मुसलमान ईसाई से ज़्यादा ईसाई है। और मैं आपको दावत देता हूँ कि आप भी और अच्छे ईसाई बनो और इस्लाम को कबूल करो और ईसा अलैहिस्सलाम की और इज्जत करो। दोस्तों उम्मीद करता हूं आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से हमें जरूर आगाह कीजिएगा और हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।